इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है ये कॉर्नर्स। कॉर्नर्स जितने अच्छे से मैच हो पाए, मतलब थोड़ा भी आगे पीछे नहीं होना चाहिए, कॉर्नर से फोल्ड होना चाहिए, एग्जैक्ट कॉर्नर से फोल्ड होना चाहिए दोनों साइड को। मैंने इसको फाड़ दिया इसलिए इतना अच्छा शेप नहीं आया, कट कर देता इसको। कट करना चाहिए जनरली। ये वन फोल्ड, वन वन डायगोनल हमने क्रिएट कर दिया स्क्वायर का। परफेक्ट स्क्वायर है, इसका एक डायगोनल हो गया। अब मैं इसका दूसरा डायगोनल बनाऊंगा। देखो ये मैच होना बहुत ज़रूरी है, एकदम एज पैरेलल एज पॉसिबल। ये क्रीज भी मुझे शार्प करना ज़रूरी है, जितने भी क्रीजेस बना रहा हूँ मैं, क्योंकि ये मुझे शेप आगे हेल्प करेंगे। अब ये क्या करना है, अब इसको हाफ हाफ फोल्ड। फिर दूसरे तरफ से हाफ। सारे तरफ देखेंगे हम, ये कॉर्नर मैच कर गया, ये कॉर्नर मैच कर गया, सेंटर मैच कर गया, लाइंस लाइंस मतलब दोनों साइड्स एकदम पैरेलल हैं। ऐसे करके करने के बाद ही अपन इसका क्रीज बनाएंगे। ऐसे करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से बनेगा। हमारी क्रीज शार्प होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो चिड़िया के पॉइंटेड विंग्स, पॉइंटेड बीक तभी बनेगी जब पॉइंटेड होगा। हम शुरू से ध्यान रखेंगे तो एक अच्छी सी चिड़िया बनेगी। हो गया इतना सारा, इतने सारे होल्ड्स हो गए, देखो सब स्टार बन गया इसके अंदर। अब एक ये फोल्ड है, इसको मैं ऐसे कर देता हूँ, ऑपोजिट साइड किया मैंने इसको फोल्ड, सिर्फ एक को जो डायगोनल है, क्योंकि मुझे इसको अंदर की तरफ फोल्ड करवाना है। ऐसे ऐसे, और ये देखो ये दोनों अंदर की तरफ फोल्ड हुए, मैंने ज्वाइन किया और इसको ऐसे करके मैं ऐसे दबा दूंगा, ये स्क्वायर बन गया, छोटा स्क्वायर। ये डायगोनल जो मैंने बाद में ऑपोजिट साइड फोल्ड किया, वो हम पहले भी कर सकते हैं। तो बच्चों के लिए हम थोड़ा सा सिंपल करने के लिए मैंने ऐसे किया। जब एक बार बनाओगे, दो बार बनाओगे, अपने आप याद आ जाएगा, फिर मज़ा आएगा, फिर अपने आप से नए नए ट्रिक्स भाई आ जाएंगे। ज़रूरी नहीं है जो मैंने बताया वो ही फॉलो करना है, हमको सिर्फ शेप और फोल्ड्स पता होने चाहिए कैसे है। सो ये ओपन वाला साइड है और ये क्लोज्ड वाला साइड है। क्लोज्ड वाला साइड है मेरे साइड नीचे, और ओपन वाला साइड है अदर साइड। मैं इसको ऐसे रखूँगा। अब इसको फोल्ड करेंगे हम। ये एक फ्लैप, एक ये है, एक नीचे, एक इस तरफ से है और एक नीचे, ठीक है।
ये एक उठा के इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, ऐसे दिखा देता हूँ। ये इस जो ओपन साइड है उससे, उसके कॉर्नर से, उसके, हाँ कॉर्नर से, उसके कॉर्नर से, और ये मिडिल क्रीज जो बनी हुई है, मिडिल क्रीज हमने जो डेवलप करी है अभी तक, उससे अलाइन करते हुए एकदम परफेक्टली अलाइन होना चाहिए। जितना अच्छा अलाइन होगा उतनी सुंदर चिड़िया बनेगी। ऐसे। ठीक है, एक हो गया। दूसरा भी ऐसे करेंगे, दूसरे साइड। ठीक है, ये हो गया। ऐसे हो गया। अब मैं इसको ऐसे फ्लिप करूँगा। पीछे वाला, पीछे वाला फोल्ड ऑलरेडी है। अब मैं इसको, इसको भी ऐसे ही फोल्ड करूँगा। लाइन से अलाइन होना चाहिए, अपने आप वो पीछे वाले से मैच कर जाएगा। अगर मेरा परफेक्टली अलाइन होगा तो ये मैच करेगा, नहीं तो नहीं करेगा, नहीं तो आगे पीछे निकल जाएगा थोड़ा सा। और शुरुआत में निकलता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब प्रैक्टिस हो जाएगी तो बनने लगेगा। लास्ट साइड भी मैंने निकल दिया। अब मुझे एक एक्स्ट्रा क्रीज चाहिए, फोल्ड नहीं करना है, बस क्रीज चाहिए, वो यहाँ, यहाँ और यहाँ। तो क्या करूँगा मैं, इसको सिंपल ऐसे फोल्ड किया, इसको प्रेस किया जोर से, ऐसे जोर से प्रेस किया ऐसे ऐसे। फिर मैं इसको अपोजिट साइड भी कर दूँगा ऐसे। ये मैंने प्रेस किया जोर से और ये क्रीज बन गई, खूब सारी क्रीज बन गई। ओके, यहाँ हम आ गए, यहाँ पहुँच गए। अभी क्या करेंगे, इसको ओपन करेंगे, एक साइड से ओपन करेंगे। फिर ये जहाँ से ये सारा ओपन वाला एरिया है वहाँ से एक पेपर, यहाँ पर काफ़ी सारे फोल्ड्स बन चुके हैं, तो एक वाला एक पेपर उठा के ऐसे ऐसे खींचेंगे, इसको इस तरफ खींचेंगे और इस फोल्ड के सपोर्ट से, ठीक, इसको ऐसे थोड़ा हेल्प करेंगे इसकी, इस फोल्ड के सपोर्ट से ऐसे ओपन करेंगे। ये नाव जैसी बन गई। और इसको मैं थोड़ा सा और पुश करूँगा। यहाँ पर क्रीज ऑलरेडी बनी है, सारी क्रीज ऑलरेडी बनी हुई होंगी क्योंकि हम यही तो बना रहे थे अभी तक क्रीजेस। अब ये मैं इन क्रीजेस के ऊपर ये इसको प्रेस करके फोल्ड कर दूँगा, तो क्रीज हेल्प करेगी, उसके बाहर नहीं फोल्ड करना है हमको, वो जो क्रीज है उसी के ऊपर ही फोल्ड करना है। तो ये हो गया। अब मैं इसको पलट के यहाँ से भी वही करने वाला हूँ, यहाँ से भी ये पेपर निकाला और इस वाले फोल्ड के सपोर्ट से इसको यहाँ से मोड़ना है। ये वाली क्रीजेस हैं जो, इनकी हेल्प से मुझे फोल्ड करना है। ओके, अब हम यहाँ पहुँच गए, मेरे पास डायमंड है। ठीक है सर, डायमंड है जिसके तो एक साइड ओपन है लेकिन एक साइड नहीं है, ये बंद है, ये यहाँ से ओपन है और ये यहाँ से ओपन है, अलग सा शेप है। अब मैं इसको छोटे छोटे से फोल्ड देंगे यहाँ पर, यहाँ इसके हाफ से कम, हाफ से हाफ, एक क्वार्टर समझ, 1/4 इतना, ऐसे फोल्ड, ऐसे इस तरफ से देंगे, यहाँ से हाफ से हाफ
मतलब 1/4 ये फोल्ड। इसको पलट के सेम ऐसे यहाँ पर करेंगे। ओके, ये मिल गया मुझे एक अजीब सा शेप। अब इसको ओपन, अगर ये याद रखना ऐसे फोल्ड है, इस तरफ से फ्लैट है, यहाँ से फोल्ड्स हैं। ये जब मैं इसको ओपन करता हूँ तो ये मुझे यहाँ पर डिवाइडेड दिखता है, यहाँ पर जॉइंट दिखता है। ये वाला एरिया मुझे ऐसे ऐसे करके इधर लेके जाना है, ठीक है। यहाँ लेके जाऊँगा, ये ऑटोमेटिकली उसमें फिट हो जाएगा और ये फोल्ड क्रिएट हो जाएगा। सेम उनको साइड करना है, यहाँ से भी ऐसे किया, ये किया, इसको ऐसे एडजस्ट कर दिया। अब ये चिड़िया ऑलमोस्ट बन गई थोड़ी सी। ये मान लो कि इसकी पूँछ है, ये मान लो कि इसका नेक है। अब मुझे छोटा सा फोल्ड देना अच्छा लगता है इसका, क्योंकि स्वान जैसा लगता है। फिर कई लोग इसको बड़ा सा भी फोल्ड देते हैं, इतना बड़ा भी फोल्ड देते हैं। तो आपको जितनी बड़ी इसकी बीच बनानी हो, चोंच बनानी हो, उतना बड़ा फोल्ड देना। मैं इसको ऐसे इतना बड़ा, ऐसे इतना सा करूँगा छोटे सा फोल्ड, तो एक स्वान जैसा शेप आता है। ओके, फिर इसको ऐसे फैला सकते हैं और ये बर्ड बन गया। अभी क्योंकि ये बहुत चिपका हुआ है, फोल्ड फोल्ड किया हुआ है, तो क्या करते हैं, यहाँ पर है ना एक गैप है, छोटा सा गैप। उस गैप से अगर मैं फूंक मारूंगा तो ये थोड़ा सा फूल जाएगा। ये देखो फूल गया, थोड़ा सा फूल गया। इसकी विंग्स थोड़े से ऐसे हो जाते हैं कि इसको ये रखने में आसान हो जाता है। हवा चल रही है यहाँ पर, ठीक। ये हो गया हमारा बर्ड, पेपर बर्ड तैयार। बचपन में मैं इसके साथ खेलता था, इस पूँछ को ऐसे ऐसे कर लेता था, ऐसे। तो ये उससे क्या होता है, ये हमको थोड़े से विंग्स अगर नीचे करो तो ये उड़ने लगता है। इसकी पूँछ खींचता हूँ तो विंग्स फ्लैप करता है। ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे बना के आप डेकोरेट भी कर सकते हो। थोड़ा सा हाथ से भी कर सकते हो, फैला सकते हो। थैंक यू।